सर्दियों के मौसम में सर्दी जुकाम की समस्या हो जाती है जिसके कारण खांसी होने लगती है। वैसे तो खांसी होना एक आम समस्या है, पर अगर सही समय पर इसका इलाज ना किया जाए तो ये एक गंभीर रूप धारण कर लेती है। खांसी होने पर बहुत तकलीफों का सामना करना पड़ता है। बहुत से लोग खांसी की समस्या होने पर लोग दवाओं का सेवन करते हैं, पर इनसे भी कोई फायदा नहीं होता है और इन दवाओं के सेवन से शरीर को बहुत सारे साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं। पर आज हम आपको कुछ ऐसे घरेलू नुस्खों के बारे में बताने जा रहे हैं जिससे आपकी खांसी की समस्या बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी। सेंधा नमक के इस्तेमाल से खांसी की समस्या बहुत जल्दी ठीक हो जाती है। इसे इस्तेमाल करने के लिए सेंधा नमक की एक डली को लेकर आंच पर रखकर अच्छे से गर्म कर लें। जब ये अच्छे से गर्म हो जाए तो इसे आधा कप पानी में डाल दें। फिर इसे थोड़ी देर के बाद इसे पानी से बाहर निकाल लें। अब इस पानी को रात में सोने से पहले पिए। नियमित रूप से सेंधा नमक के पानी का सेवन करने से खांसी बंद हो जाएगी। अगर आपको लंबे समय से खांसी हो रही, एक गिलास दूध को लेकर गर्म कर ले। जब ये अच्छे से उबलने लगे तो इसमें थोड़ा सा सौंठ डालें। अब इसे अच्छे से उबाल कर छान ले और रात में सोने से पहले इस दूध का सेवन करें। कुछ दिनों तक लगातार इसे पीने से खांसी जड़ से खत्म हो जाएगी। खांसी की समस्या को दूर करने के लिए शहद और किशमिश में मुनक्के में मिलाकर खाने से भी खांसी ठीक हो जाती है।